और एक और चीज़ तुमको दिखा रहा हूँ जो कि सामने है मेरे, तुम सबके आई मीन पूरे वर्ल्ड के। हे व्हाट्स अप स्टारबॉयगैंग, इट इज राहुल, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ओके सो गाइज, अभी सुबह के 8:45 हो रहे हैं एंड आप लोग देख सकते हो मैं इतनी एनर्जी से 8:45 पे हूँ, तो कुछ ना कुछ तो बात होगी। सो आज के इस व्लॉग में हम लोग जाने वाले हैं सोलन। सोलन में हम लोग हैं, ठीक है। हम लोग सुबह के 6 बजे के करीब निकले थे अपने घर से एंड अभी 8:45 9 बजे के 9 बज रहे हैं। टाइम कितना हो रहा है? 9 बज रहे हैं, 9 बज रहे हैं। एंड बस यही, मैंने आने का सीन इतना नहीं कवर करा क्योंकि मैं नहीं चाहता लोग बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाए, बट जितना भी कवर करा आपको आगे पता लग जाएगा, आने को देखने को मिल जाएगा। और अब बताता हूँ आपको मेन रीज़न क्या है। सोलन में एक वाटरफॉल है, रीवा वाटरफॉल, वो हिडन वाटरफॉल है, बहुत अच्छा है एंड इसका सिनेमैटिक शॉट्स भी दिखाएंगे आपको A to Z एंड जितना हो सकता है उतना कवर करेंगे हम लोग सोलन। एंड पीछे देख सकते हो आप पहाड़ है, ये मेरा दोस्त। सो बस वही, अभी चलते हैं आगे एंड कंटिन्यू करते हैं। और काफ़ी दिनों बाद आए हो तो सब्सक्राइब कर देना इस ब्लॉग को, आई मीन इस चैनल को। और बस वही, बाय, मिलते हैं आगे। Ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter. ओके सो गाइस, अभी हम यहाँ से जस्ट निकल रहे थे एंड आपको बैकग्राउंड का व्यू दिखाता हूँ, इसलिए मैंने अपनी बाइक रोक ली इधर पर। अभी देखो तुम लोग, क्या व्यू है यार। तो अभी नीचे जा रहे हैं रीवा वाटरफॉल पर, अभी दिखाते हैं वहाँ पर क्या है क्या कुछ नहीं है। बहुत मजा आने वाली है और यहाँ पर भी आपको सिनेमैटिक शॉट में दिखाऊंगा जो भी है। सो बस भाई बाय क्यों, बस वही। So I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit. ओके सो गाइस, हम लोग रीवा वाटरफॉल जा रहे थे, बीच में मंदिर मिला है। क्या नाम है मंदिर का? मोहन हेरिटेज। तो मंदिर में भी आए एंड देख सकते हो तुम लोग यार, बहुत अच्छा व्यू है एंड मंदिर में ऑलमोस्ट कोई है नहीं यार, यहाँ पर सिर्फ हम दोनों ही है, बाकी देखते हैं। आसपास कोई नहीं है यार, है ना। एंड व्यू और क्या साइलेंस है यार इधर पर, कुछ भी नहीं, मतलब अलग ही है यार, सुकून है। Yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that... ओके सो गाइस, तुम लोग देख सकते हो बैकग्राउंड में कितना अच्छा व्यू है एंड बहुत ही ज़्यादा सुकून है इस जगह पर, बहुत ही ज़्यादा। आई मीन चिड़ियों की आवाज़, ठंडी ठंडी हवा, और मंदिर में ज़्यादा नहीं है, मैं हूँ और मेरे दोस्त हैं और 2-4 लोग हैं जो कि सामने से मेरे को देख भी रहे हैं। इस साइड से देख सकते हो तुम लोग, अलग ही नज़ारे हैं गाइस। अभी हम जाएंगे मंदिर में, वो चीज़ मैं तुमको नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि मंदिर में कैमरा लेके जाना पता नहीं अलाउ है या नहीं है। अलाउ भी होगा फिर भी मैं नहीं दिखाऊंगा, बस वही समझ जाओ। और एक और चीज़ तुमको दिखा रहा हूँ जो कि सामने है मेरे, तुम सबके आई मीन पूरे वर्ल्ड के भोलेनाथ। दिखाता हूँ बैक कैमरा करके। सो गाइस, तुम लोग देख सकते हो सामने भोलेनाथ जी और पार्वती जी बैठे हुए हैं एंड अभी हम वहाँ पर भी जाएंगे। और ये मंदिर है, ये मंदिर हो गया और इधर सब तुम देख सकते हो यार। मैं तो गाइस फर्स्ट टाइम आया हूँ यार, अलग ही नज़ारे हैं। ये देखो तुम लोग, क्या व्यू है यार। पता नहीं यार कैमरे में इतना आ रहा नहीं होगा, मेरे को नहीं पता, लेकिन जो चीज़ सामने से आंखों में देखने को मज़ा आ रहा है ना, वो चीज़ कहाँ कैमरे में आएगी, है ना। सोलन में ये सब जगह है, ठीक है। मैं लोकेशन तुमको बता दूंगा, सोलन में है। तो तुम में से किसी ने भी आना रहेगा तो सोलन आ सकता है, मैं लोकेशन डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आ सकते हो तुम लोग।
बस वही, अब हम जा रहे हैं मंदिर में, दर्शन वर्शन करेंगे, उसके बाद जाएंगे रीवा वाटरफॉल, वहाँ का भी एक व्लॉग आएगा। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को शिव जी की मूर्ति दिखाई थी, अब हम वहाँ जा रहे हैं। आई मीन रास्ता भी देख सकते हो तुम लोग कैसा है यार। बस वही, अभी देखते हैं, चलते हैं एंड उसके बाद जाएंगे नीचे नहाने रीवा वाटरफॉल। ओके सो गाइस, हम लोग पहुंच गए हैं शिव जी की मूर्ति पे, ये तुम देख सकते हो पीछे। एंड मैंने आपको दिखाया था एंड नीचे से वहाँ दिख रहा है यहाँ से, एंड बहुत ऊपर है। आई मीन हम लोग बहुत ज़्यादा ऊपर है, पहाड़ भी देख सकते हो तुम लोग। एंड अभी करते हैं यहाँ पर दर्शन वगैरह और उसके बाद जाते हैं हम लोग वापस नीचे। नीचे जाने के बाद चलते हैं वाटरफॉल में एंड देखते हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है, तुम लोग यहाँ तक देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर दो एंड बस ऐसे व्लॉग आते रहेंगे। अभी तो हेयर कलर का व्लॉग आएगा, हेयर कलर का व्लॉग आएगा। बस वही, अब मेरे को अच्छा नहीं लग रहा मंदिर के सामने ऐसे वीडियो बनाना, बट क्या करूँ यार, स्ट्रगल है ब्रो। इतने सारे मेरे पैर में कांटे भी लग गए थे, बहुत कांटे भी लग गए थे, बट जैसे जैसे करके मैं आया हूँ ऊपर। अब नीचे भी जाना है, देखो तुम लोग यार कितना नीचे है, धूप भी आ गई है। बस अभी करते हैं दर्शन, उसके बाद जाते हैं सीधा नीचे। ओके सो गाइस, हम लोग फाइनली रीवा वाटरफॉल पहुंच चुके हैं। आई मीन थोड़ी दूर है, सामने ही है, तुम देख सकते हो सारे जा रहे हैं, हम भी वहीं जा रहे हैं। और अभी हम मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ क्या व्यू है यार। इतना मतलब कैमरे में आएगा नहीं जितना मैं आपको आंखों से देख के मतलब लग रहा है यार। आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ, देखो। और बस वही, Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight bending, now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me laugh, all the crowds repping the sound. I'm hitting the ground, running up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, thinking that I'm too pop. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And though I am not going through life regretfully, I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting there. Forgotten souls, so stop, drop and roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock me home. It's shit, talk to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pocket's grown. You can't stop the show, so get rockin' on. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. Taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't never. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make it. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, cause we're blowing up now. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, cause we're blowing up. Hard words like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected, cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyrics. ओके सो गाइज, हम लोग यहाँ से नहा के सीधा बाइक उठा के घर जा रहे हैं क्योंकि हमको लगी है बहुत भूख।
एंड अब सुबह से हमने ब्रेकफास्ट भी नहीं करा, हम लोग यहाँ वहाँ घूम रहे हैं, भटक रहे हैं। अब भूख लगी है बहुत, अभी देखते हैं कोई आसपास ढाबा है या नहीं है, क्योंकि अभी इधर से निकलने में कम से कम 1 घंटा लग जाएगा, क्योंकि रोड तुमको पता है किस कैसे है, मतलब रोड तो ठीक है लेकिन चढ़ाई है, बस वही। बस सब्सक्राइब कर देना एंड बाय।